हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल अवैस अरशद। मैं आज आपको बताऊंगा अगर आपकी विंडो 10 में वॉइस बंद होगी सर, ऐसे आवाज़ बंद हो तो हम इसे ऑन कर देंगे और इधर हार्डवेयर और साउंड में जाएंगे। जो साउंड वाले ऑप्शन पे हम मैनेज ऑडियो डिवाइस पे हमारा स्पीकर ठीक है या नहीं, और इसके बाद डिसेबल है तो अनेबल कर दें, और इसके बाद हम लेवल में जाएंगे। अगर ये आवाज़ कम ज़्यादा है तो इसे फुल कर दें और फिर जाएंगे एडवांस ऑप्शन पे। जाने के बाद इधर दोनों को क्लिक कर देंगे। अगर नेक्स्ट ऑप्शन, अगर इधर ये ऑफ है तो इधर आप इसी करेंगे तो आपकी कंप्यूटर की सॉल्यूशन